गाइज अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। गाइज जैसे आपने हमारी छत देखी थी लास्ट टाइम पे कि बहुत गंदी हो चुकी थी और हमने बिल्कुल सफाई नहीं करी थी। आज हमने उसकी छत की सफाई करी है और अपनी छत को थोड़ा बहुत बेहतर करने की कोशिश करी है, लेकिन अभी और सफाई होगी और एक और मास्टर गेज बनने की प्लानिंग कर रहे हैं, लेकिन उसमें लगेगा थोड़ा सा टाइम। और हमने गाइस अपना लास्ट टाइम पे पिंजरा खाली कर दिया था नीचे वाला और सबको ऊपर शिफ्ट कर दिया था। उसकी वीडियो छोटी छोटी मैंने डाली थी यूट्यूब चैनल पे अपने, तो आपने वो नहीं देखी होगी तो वो लाजमी देख लीजिएगा। और अभी मैं आपको अपना पुराना पिंजरा दिखाता हूँ और फिर नया पिंजरा दिखाता हूँ कि हमने कैसे उनको नए पिंजरे में शिफ्ट कर दिया। दोस्तों ये था हमारा पुराना पिंजरा, देखें इसकी हालत देख लें कितनी ख़राब हो चुकी है, लेकिन हम इसको रिपेयर करेंगे। ऐसा नहीं है ये आपको दिख रहा बहुत गंदा है, बस की थोड़ी सी टीन वगैरह ख़राब हो गई है, इस पर कलर हो जाएगा और उसको पूरे पिंजरे पे कलर कर देंगे। कलर हमारे पास मौजूद है और इसके बाद हम इसको भी रेडी कर देंगे अपने और मज़ीद आने वाले जोड़ों के लिए, क्योंकि हम जो मार्केट से जोड़े लेके आएंगे ना, ज़रूरी नहीं है हम लाते ही उनको अपने मास्टर गेज में डाल दें या फिर अपने सेटअप में रख दें। उनको थोड़े दिन इसके अंदर रख देना चाहिए ताकि पता लग जाए कि भाई वो बीमार है या नहीं है, उनमें कोई मसला तो नहीं है, ताकि हमारे और बर्ड्स बीमार ना हो। तो हम पहले इसके अंदर उनको रख देंगे या करेंगे 1 हफ़्ते के लिए या 2 दिन के लिए 3 दिन के लिए, उससे पता लग जाता है वो कैसे हैं क्या हैं वो। उसके बाद हम उनको अपने न्यू गेज के अंदर शिफ्ट कर देंगे। भूखे हैं और वेट कर रहे हैं खाने का। अब हम पहले इनके लिए क्या करेंगे, पहले इनके लिए खाने की प्याली चेंज करेंगे। ये प्याली इनके लिए नहीं चलेगी, ये पहले वाले गेज के अंदर ये प्यालियाँ फिट हो जाती हैं ना, तो इसमें फिट थी। अब इसमें हमने ज़मीन पर रखी, तो ये क्या करना है कि खाने की प्यालियों को पलट देते हैं, सही है, पानी की प्याली को पलट देते हैं, ये करते हैं ये लोग। और इस वजह से ये खुद भी भूखे रहते हैं और सारा खाना भी ज़ाया कर देते हैं। तो अभी तो सब में पहले ये करेंगे कि इनके खाने के लिए प्याली चेंज करें, उसके बाद इनको खाना दें। लेकिन पहले चने की दाल डाल देते हैं, फिर मार्केट से इनके लिए खाने की प्यालियाँ लेके आते हैं दूसरी और इनको उसमें खाना डालते हैं। तो गाइस अभी हम मिट्टी के बर्तन लेके आ चुके हैं। मिट्टी के बर्तन लेके आए हैं वो इस वजह से क्योंकि अभी हमने बताया था ना आपको कि यहाँ पे इनको खाने में बहुत परेशानी हो रही है चिड़ियों को। तो ये हम मिट्टी के बर्तन लेके आए और ये बहुत गंदे से हो रहे हैं, इनको पहले धोते हैं। बस जैसे मैंने खाना रखा और ये सब आ गए खाना खाने के लिए। अब ये लोग अपना खाना एंजॉय करते हैं जब तक कि हम कुछ और काम कर लेते हैं। ये हमारे बजीज के बच्चे, बजीज के बच्चे कितने बच्चे हैं गाइस देख सकते हैं आप, ये छोटे छोटे 2 बच्चे, ये माशाल्लाह बहुत बड़े हो गए। मैंने आपको लास्ट वीडियो में दिखाए थे कि हमारे बजीज ने बच्चे दिए हैं और सिर्फ इसमें बच्चे हैं 2 बच्चे हैं माशाल्लाह, सिर्फ इन्होंने बच्चे कर रहे हैं, बाकी ये शायद अंडों पे बैठी हुए, पता नहीं। इसमें भी अंडे हैं माशाल्लाह। तो ये सब हमारे बजीज के बच्चे आने वाले हैं। मैं बहुत खुश हूँ कि हमारे बजीज के बच्चे आ चुके हैं और मज़ीद आने वाले हैं। हमारे बजी बहुत डर रहे हैं हमारे गेच में आने की वजह से, वो डर रहे हैं कि ये गेच में क्यों आ गया भाई हमारे, पहले तो नहीं आते थे, अब हमारे गेच में क्यों आना शुरू हो गया। तो भाई आप आपका जो गेज हो चुका है वो हो चुका बहुत बड़ा, पहले हम नहीं आते थे, अब हम आएंगे। अभी हम इनके पिंजरे से जा रहे हैं बाहर, इनके पिंजरे में हमने बहुत देर इंजॉय कर लिया, अभी हमें भगा रहे हैं और ये जल्दी से गेज बंद कर दूँ कोई उड़ ना जाए। ये उड़ भी जा सकते हैं भाई, बहुत मुश्किल से मैं घुसता हूँ बहुत डर डर के कि ये उड़ ना जाए। उड़ गए ना तो पहले तो मुझे अफसोस होगा और बाद में मुझे मेरे भाई से डांट पड़ेगी। तो वो पहले ही मना करके गया था कि भाई अंदर नहीं घुसना, कोशिश मत करना, ख़ासतौर पर अकेले में मत करना, और मैंने वही करा जो मना करके गया था। क्या करें, हमारे अंदर है, समझ गए आप लोग। ये वो अंडा जो अभी हमने बाहर फेंका है और हम इसको अभी बाहर फेंक देते हैं, क्योंकि थोड़ी देर में आएगा अल्तमश ऊपर और इस अंडे को देखेगा और वो इतने सवाल पूछेगा कि मैं जवाब नहीं दे सकता।
तो इसलिए मैं इसको पहले फेंक देता हूँ। वो फेंक अंदर भी जाके ट्राई करते हैं कि क्या है क्या नहीं है, इसके अंदर क्या प्रोग्रेस हुआ, बच्चे आए नहीं आए, अंडे आए नहीं आए। बल्कि अंडे आएंगे, बच्चे तो इतनी जल्दी नहीं आएंगे क्योंकि अभी नए हैं और 2 दिन हुए लाए हुए। कैसे अंडे तिल आ सकते हैं, अंडे भी मुश्किल है। देखते हैं अंदर क्या रिपोर्ट है। तो हम आ चुके हैं अंदर अपने फिंचों के पास और अपने डब के पास। अभी हमें दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या सिचुएशन है। और ये देख रहे हैं अल्तमश आ चुका है पीछे। अल्तमश के लिए हमने जो एक चीज़ फेंकी थी, अंडा से बचा के फेंका था, इसको पता नहीं है। अभी ये अगर दिख गया ना इसको तो ये 36 सवाल पूछेगा। तो हमारे फिंचों का सेटअप दिखाते हैं कि फिंचों ने क्या क्या अपडेट करा। ये खाली है, ये भी शायद खाली है, ये भी शायद अभी खाली है। और ये यहाँ पे बैठी है, यहाँ पे फिर बैठी है बकाया, ये भी खाली है। इसके अंदर एक अंडा है माशाल्लाह, एक अंडा दिख रहा है इसके अंदर। और ये भी खाली है अभी। और ये वाला अभी तक किसी ने भी एक्सेप्ट नहीं करा घर। ये वाला घर अभी किसी ने भी एक्सेप्ट नहीं करा, अभी किसी का भी घर नहीं है। ये हो सकता है एक आध दिन में अपना घर बना ले। तो अभी तक की तो ये है कि एक अंडा दिया हुआ है और वो फिंच का अंडा है, फिंच ने अंडा दिया हुआ है। बाकी सब यहाँ पे बैठी हुए हैं और सब डरी हुए हमसे। तो अभी हम जल्दी से चलते हैं बाहर। तो अब इन सबको तो खाना दे चुके हैं, ये भी खाना खा रहे हैं, ये भी खाना खा रहे हैं और ये भी खाना खा रहे हैं। अभी हम चलते हैं नीचे। और अल्तमश चलो नीचे चलो, अभी हम नाश्ता करते हैं। अल्तमश को भी नाश्ता कराते हैं, नाश्ता नहीं करता, यहीं छत पर आ गया रहता है ऊपर। सुबह ही सुबह इसको पढ़ाने की लग जाती है। तो इन सबको तो नाश्ता दे दिया है, अभी हम चलते हैं नीचे, नाश्ता करते हैं और अपने चूज़ों को भी खोलते हैं, उनको भी नाश्ता देते हैं। हम 2 चूज़े और लेके आए और एक बैड न्यूज़ भी है, वो भी आपको नीचे चल के सुनाते हैं। तो ये हैं हमारे तीनों चिक और ये है हमारा गोल्डन बफ़ का साथी मर चुका है गाइस। 2 लाया था मैं, एक साथी मर चुका है इसका। और ये फिर मैंने ये अकेला पड़ गया था, ये इतना चिक रहा था कि मैंने कल दोनों फिर देसी चूल्हे 2 और लेके आया, मैंने इसके साथ रख दिए। मैंने ये तीनों आपस में फिर खुश रहेंगे, वरना तो ये बेचारा अकेला मर जाता। तो इसलिए तो हमने इनको अभी साथ में रखा हुआ तीनों को। और ये लोग माशाल्लाह लड़ नहीं रहे और तीनों एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन ये गोल्डन बफ कैसे इसके अंदर गुस्से आ रहा है, इसको इसकी अपनी अपनी अम्मा समझ रहा है मेरे ख्याल से। तो शाम हो चुकी है, अभी हम चलते हैं ऊपर। अभी देखते हैं हमारे बरसा और दाना पानी सब ओके है, तो फिर उनको बंद करने की तैयारी करते हैं। क्योंकि अब धूप ना बिल्कुल धूप ना यहाँ तक धूप ख़त्म हो चुकी है। इन सब के पास है देखें, धूप ख़त्म हो गई और धूप चली गई पीछे। अब इनको धूप तो आनी रही है, अब चल रही है ठंडी हवा। जैसा आप जानते हैं कराची में तो हो गई है बहुत तेज़ ठंड, रात में ख़ास तौर पे। तो हमारे बर्ड्स इसमें नहीं सर्वाइव कर सकते। तो अभी हम इनको ढकने की तैयारी करें, पहले इनका दाना पानी चेक करते हैं। इनका दाना पानी पूरा है, दाना भी इनके पास, पानी भी है, वो ये खा भी रहे हैं इस टाइम पे। और बाकी तोते अपने घरों में जा चुके हैं और इनके पास भी खाना पूरा है। इन्होंने खाना आज खाया नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है। क्या हुआ भाई, नाराज़ हो क्या? तो इनका भुट्टा भी ला के देते हैं, इनको भी थोड़ी देर में भुट्टा भी लेके आते हैं, इनको दे देते हैं। और बाकी हमारे बर्ड्स ये देखें, ये सब अपने अपने घरों में सेटअप कर रहे हैं अपना अपना। एक ने वहाँ कर लिया, एक ने वहाँ कर लिया, एक ने वहाँ कर लिया, सब अपनी अपनी जगह बना रहे हैं। तो खैर इनको हम ऐसे छोड़ देते हैं, बाकी अपना काम में लगे रहेंगे और हम चलते हैं इनकी बंद करने की तैयारी के लिए। और इनको भी नीचे लेके जाना है, इनको नीचे ही रखना है क्योंकि इनको हम धूप दिखाने के लिए लाए थे। थोड़ी सी धूप दिखा दी इनको नीचे ही रखेंगे, अभी इनको ऊपर नहीं रखेंगे। इनके लिए बहुत ठंड है तो बहुत ज़्यादा ही जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। इनको थोड़ा सा धूप में और रखते हैं जब तक कि हम अपनी बंद कर देते हैं अपने और बर्ड्स को, इनको धूप में छोड़ देते हैं। और हम आपको दिखाते हैं कि हम बंद करने का सेटअप क्या रखा अभी तक।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी ज़रूर लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर दिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।